जी हाँ, मैं ही हूँ भिंडी दो प्याजा, मुझे बनाओ और फिर खाओ। अरे चटोरो वाह वाह तो चिल्लाओ। शर्मीली हूँ हरी भरी, खेतों में मैं पली बड़ी। अंग्रेज़ों की लेडी फिंगर, पकने से पहले मुझे निलाओ और धुलाओ। फिर मुझे सुखाओ और धीरे धीरे छुरी चलाओ। क्योंकि मैं ही हूँ भिंडी दो प्याजा। सरसों का तेल मुझे पसंद है, नरम करो फिर मुझे पकाओ। क्योंकि मैं ही हूँ भिंडी दो प्याजा। मैं नाजुक हूँ, धीमी आंच में मुझे पकाओ और मेरी सहेली प्याज को मेरे संग पकाओ। क्योंकि मैं ही हूँ भिंडी दो प्याजा। धीमी आंच में मुझे सुखाओ, थोड़ी कुरकुरी और नरम होने तक मुझे पकाओ। फिर मुझ में सौंफ, हींग और काली मिर्च, हल्दी, धनिया, खटाई और नमक से स्वाद बढ़ाओ। धीमी धीमी आंच में थोड़ा और पकाओ। अब मैं खुश हूँ और तैयार हूँ मेरे चटोरों। अब खा पी कर मुझे चट कर जाओ। अरे चटोरों, खा पी कर कम से कम वाह वाह तो चिल्लाओ। कविता सुनो और भिंडी बनाओ। जय हिंद।